हेलो फ्रेंड्स, हम फिर एक साथ हैं अपनी नई वीडियो के साथ। और आज का जो टॉपिक है वो बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है, क्योंकि इस बीमारी से बहुत लोग ग्रसित हैं। स्नोरिंग, नखराट लेना। इन खराटों से लोग इतने ज़्यादा परेशान हैं क्योंकि जिसको जिसको खराटे आते हैं वो तो आराम से सोता है, और जिसको नहीं आते हैं, जो उसके साथ में सो रहा होता है इंसान, वो बहुत ज़्यादा परेशान रहता है। तो कंप्लेंट तो साथ वाले लोग करते हैं, बट ये नखराटे जो हैं वो अच्छी बात नहीं है, क्योंकि ये एक वार्निंग साइन होते हैं हमारी हमारी बॉडी के, कि जो चीज़ें चल रही हैं, जो चीज़ें गड़बड़ हैं, क्या चीज़ गड़बड़ चल रही है हमारे साथ में, ये उसके वार्निंग साइन है। तो इसको इग्नोर ना करें आप। और आज की हमारी पूरी वीडियो स्नोरिंग के बारे में है। मैं इसके बारे में जो भी प्रिकॉशन क्या है आपकी, और इसकी क्या क्या चीज़ें हो रही हैं, तो हमारी ये जो आज की मतलब आज मैं होम्योपैथिक मेडिसिन भी डिस्कस करूंगा आपसे, बहुत सारी। और एक सिम्टम के बाद मेडिसिन बताऊंगा, बहुत ही पेकुलियर जो जो सिम्टम आपके मैच करेंगे उसके अकॉर्डिंग जो है मेडिसिन आपसे डिस्कस करूंगा। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे लाइक, शेयर और इसे सब्सक्राइब कर दीजिए, ताकि ऐसी ही नॉलेज वीडियोज़ जो मैं लाता हूँ आपको मिलती रहें और आप अपडेट होते रहें। मैंने इसमें एक जो है सीरीज स्टार्ट करी होम्योपैथिक पाठशाला की। इसमें लोगों की जितनी भी जिज्ञासा रहती है जानने की होम्योपैथी को, वो सीख सके। और जितने भी देखो, मैं किसी का विरोध नहीं कर रहा, बट जो रियल होम्योपैथी है, जो ये मल्टीपल डोजिंग बताते हैं, यूट्यूब पे भी बहुत सारे डॉक्टर्स हैं जो कि ये बताते हैं कि ये इतनी एक दवाई दिन में 3 बार, दिन में 4 बार। मुझे एक भी बुक में दिखा दो ऐसा लिखा हुआ, मुझे एक भी किताब में दिखाओ। जो न सैमुअल हनीमन की बुक्स हैं, जो रियल होम्योपैथी है। देखो, होम्योपैथी की कितनी बुक्स हैं, मेरे पास अनगिनत किताबें हैं, मेरे पास बहुत सारी बुक्स हैं। इनमें से, इतनी सारी बुक्स में से, या फिर बोरिंग में, किस में कहाँ पे लिखा है कि आप मल्टीपल डोजिंग कर सकते हैं। मुझे नहीं समझ आता कि लोग ऐसे डॉक्टर्स क्यों बता रहे हैं जो कि डेंजरस हो। और अगर देखो, आपको थोड़ी बहुत भी होम्योपैथी जाननी है तो एक आपकी ऑर्गेनन आती है, ऑर्गेनन की किताब। मैं आपको ऑर्गेनन दिखाता हूँ, ऑर्गेनन कैसी है। ऑर्गेनन ये है, ऑर्गेनन ये है होम्योपैथी की सोल, जो सैमुअल हनीमन ने अपने हाथों से लिखी है। और इसमें उन्होंने कहीं भी नहीं लिखा कि आप मल्टीपल डोजिंग कर सकते हैं। और तो मेरी यही रिक्वेस्ट है, मैं इसलिए होम्योपैथी की पाठशाला जो मैंने वेबसाइट स्टार्ट करी है, उसमें मैंने यही बताने की कोशिश करी है कि आपकी एक मेडिसिन आपके अंदर कैसे काम करती है, कैसे वो वर्क करती है, और सिर्फ सिंगल डोज से आप अपने आप को ठीक कर सकते हैं। सिंगल डोज, मल्टीपल डोजिंग की जरूरत ही नहीं है। ठीक है, तो आज मैं वही मेडिसिन आपको बताऊंगा जिसमें आप सिंगल डोज लेके अपने स्नोरिंग को ख़त्म कर पाएंगे। लेकिन अपने आप सेल्फ मेडिकेट नहीं करेंगे। आप अपने नज़दीकी होम्योपैथी डॉक्टर के पास जाएंगे, और जब आप उनसे बात करेंगे, आप एक चीज़ उनसे पूछ लेना कि सर, मुझे अपने लिए क्लासिकल होम्योपैथिक ट्रीटमेंट चाहिए, क्या आप न क्लासिकल होम्योपैथ हैं? अगर वो हाँ कहते हैं तो उनसे ट्रीटमेंट लीजिए, लेकिन मल्टीपल डोजिंग को अवॉइड कीजिए। मैं इसका सख्त इसके जो खिलाफ हूँ। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली चीज़, जो इसकी नेचुरल वेज क्या है। नेचुरल वेज यही है कि आप स्नोरिंग अगर आपको आ रही है तो आप आपका रेस्पिरेटरी आप एक बार चेक करें। आपकी जो जो नेजल कैविटी है, उसमें कोई ऑब्स्ट्रक्शन तो नहीं है। बहुत बार नेजल पॉलिप जब बन जाते हैं तो सांस लेने में दिक्कत होने की वजह से भी आपको स्नोरिंग होती है। अब स्नोरिंग भी आपको सांस लेते टाइम हो रही है या फिर सांस छोड़ते वक्त हो रही है, ये दोनों अलग अलग चीज़ें हैं। क्योंकि बहुत सारे लोग जब स्नोरिंग होती है तो वो अपना मुंह खोल के सोते हैं, तो उस समय भी स्नोरिंग होती है। तो ये बहुत सारी रीज़न है आपके। तो इससे आप इससे कैसे अवॉइड कर सकते हैं? सबसे पहले तो आप अपने रेस्पिरेटरी और हार्ट की जो भी है प्रोफाइल है, जैसे ब्लड टेस्ट कराइए, आपका लिपिड प्रोफाइल करा दीजिए एक बार। उससे आपको थोड़ा सा अंदाज़ा मिलेगा कि आपका जो है कोलेस्ट्रॉल लेवल तो नहीं बढ़ रहा है, या फिर आपकी हार्ट की तरफ कोई रिस्क तो नहीं बढ़ रहा है। और ब्रीदिंग एक्सरसाइज कीजिए, डीप ब्रीदिंग एक्सरसाइज कीजिए आप। अनुलोम विलोम है, बहुत अच्छी योगा है ये। आप ये ब्रीदिंग एक्सरसाइज कीजिए ना, प्राणायाम बहुत सारे हैं, आप उन सबको प्रैक्टिस कीजिए। और आप
अगर मतलब कि तकिया लगा के सोते हैं, पिल्लो लगाते हैं, तो पिल्लो का यूज़ ना कीजिए, ताकि ये आपकी ये जो नली है एकदम स्ट्रेट चलेगी। जब आप तकिया लगाते हो आपकी गर्दन इस तरह से इस वाली पोजीशन में हो जाती है, और ये ऑब्स्ट्रक्शन बन जाती है आपकी, और ऑब्स्ट्रक्शन होने की वजह से भी आपको कराटे आना स्टार्ट हो जाते हैं। और अगर आप करवट लेके सोते हैं तब भी आपको खराटे थोड़े से कम आते हैं, स्नोरिंग कम होती है। सीधे लेटने में स्नोरिंग ज़्यादा होती है। ये आपको सब चीज़ें ध्यान देनी है, ये इन्हीं के बेसिस पे हम अपनी होम्योपैथिक मेडिसिन डिस्कस करेंगे। तो आज हम लोग हमारे पास जो मेडिसिन है, आप कोई भी मेडिसिन रिपीट नहीं करेंगे, सिंगल डोज ही लेनी है उनकी, और सिंगल डोज में आपको आराम मिल जाएगा। अगर आप का जो नेचर है और आपके जो स्नोरिंग का जो नेचर है वो अगर मेडिसिन से मिलता है तो वो सिंगल डोज में आपको असर करके ठीक कर देगी। तो सबसे बेस्ट मेडिसिन जो इसमें है एंटिमटाट, लेक्केनिन, ओपियम, ये 3 ऐसी मेडिसिन है जो कि गोल्ड ड्रग्स हैं हमारे पास, जो कि सिंगल डोज में बहुत मतलब बहुत तरह की स्नोरिंग को बंद कर देती है। इसके बाद और भी मेडिसिन आती हैं, जैसे कि नक्सवोमिका है, रस्टॉक्स है, सल्फर है, नक्कुप्रम मेटेलिकम है, चाइना है, ये भी स्नोरिंग में काम है। लेकिन ये 3 ड्रग एंटिमटाट, लेक्केनाइन और ओपियम, ये ऐसी मेडिसिन है जो कि सिंगल डोज में बहुत सारी स्नोरिंग को कवर करती है, वो जितनी भी टाइप्स हैं स्नोरिंग की। अब मैं एक एक करके मतलब कि कुछ ना कुछ सिम्टम्स आपके साथ डिस्कस करूंगा। जैसे कि मिडनाइट स्नोरिंग, जिनको आधी रात के बाद स्नोरिंग स्टार्ट होती है, तो इसमें नक्सवोमिका बहुत अच्छा काम करती है। सिंगल डोज अगर आप नक्सवोमिका लेते हैं तो आपका क्योर हो जाएगा, या फिर एसिड म्यूरेटिकम, ये 2 मेडिसिन निकल के आती है सिर्फ इसकी। जब मिडनाइट एग्रीवेशन में अगर स्नोरिंग स्टार्ट हो रही है तो ये 2 मेडिसिन आपको ठीक कर सकती हैं। इसके बाद जो मेडिसिन आती है, अगर आपको मॉर्निंग के समय स्नोरिंग स्टार्ट होती है तो इसमें आती है पेट्रोलियम। पेट्रोलियम जो मेडिसिन है वो बहुत बेहतरीन मेडिसिन है, सिंगल डोज में लेंगे आप। इसमें एक ही मेडिसिन है कि अर्ली मॉर्निंग या फिर मॉर्निंग की जो होती है स्लीप होती है, उसमें आपको स्नोरिंग हो रही है तो आपको पेट्रोलियम की सिंगल डोज बिल्कुल क्योर कर देगी। इसके बाद आफ्टरनून, अगर आप दोपहर में सोते हैं लेकिन नैप लेते हैं और उस दौरान आपको स्नोरिंग होती है तो एल्यूमिना, सिंगल डोज मेडिसिन, और आपकी दोपहर वाले खराटे बिल्कुल हमेशा के लिए गायब हो जाएंगे। इवनिंग में, अगर आप शाम के समय आपको नींद आती है और आपको खराटे आते हैं तो आपको जो सैलिशिया की सिंगल डोज क्योर कर सकती है। और जब आप अगर बच्चों में स्नोरिंग है तो इसमें आपकी ओपियम, मेजेरियम, तो मतलब कि डल का मारा और आपकी चाइना, ये मेडिसिन आपकी सिर्फ सिंगल डोज देंगे तो उनकी स्नोरिंग बंद हो जाएगी बच्चों की। और अगर सांस छोड़ते समय आपको स्नोरिंग आ रही है तो इसमें नक्सवोमिका, ओपियम और चाइना और आर्निका, ये बहुत बेहतरीन काम करती है। अगर सांस लेते समय आपको खराटे आ रहे हैं तो बेलाडोना, हायोसाइमस, इग्निशिया, चाइना, और आपकी एक मेडिसिन है आपकी है कैप्सिकम, ये आपको बिल्कुल ठीक कर सकती है। अगर आपको नींद में वैसे भी अगर आपको स्नोरिंग आ रही है तो आपको सल्फर, इग्निशिया, हायोसाइमस, चाइना, बेलाडोना, टैक्रियम, ये आपको बिल्कुल ठीक कर सकती है। अगर आपको सीधे लेट के बैक की साइड लेट के आपको अगर आपको घराटे आ रहे हैं तो इसमें काली कार्ब है, ना डलका मारा है, सल्फर है, ओपियम है। ओपियम आपको देखो हर एक सिम्टम में देखने को मिलेगा, क्योंकि ओपियम जो है वो है आपकी ब्रॉड एक्टिंग है स्नोरिंग के लिए। अगर आप नाक से सांस ले रहे हैं और आपको खराटे आ रहे हैं तो इसके लिए पल्सेटिला है, पल्सेटिला आपको बिल्कुल ठीक कर देगी। और अगर आपको अनकॉन्शियस मतलब बिल्कुल बेहोशी में सो रहे हैं आप और फिर आपको घराटे आ रहे हैं तो ओपियम की सिंगल डोज आपको ठीक कर देगी। और अगर आपको लग रहा है कि आपको कुछ ऑब्स्ट्रक्शन है ट्रेकिया में और लैरिंग्स में तो आपको ये नेट्रमुर, न सल्फर, नेट्रम और हायोसाइमस, न कैमोमिला, और ये है आपकी जो चाइना, ये ऐसी मेडिसिन है जो आपको बिल्कुल क्योर कर सकती है।
तो ये सारी मेडिसिन जितने मैं आपको सिम्टम बताता जा रहा हूँ उसके अकॉर्डिंग आप इसे मैच करके ले सकते हैं। और आपकी नेचर थोड़ा सा इसमें ध्यान रखना। जैसे कि नेटरम मुर में जो बहुत ही बेहतरीन क्वालिटी होती है वो ये है कि उसको सॉल्टी होता है, उसको नमक बड़ा पसंद है, वो नमकीन खाना खाता है, वो नमक मतलब कि नमकीन ज़्यादा खाएगा, मीठा बिल्कुल नहीं खाएगा, सन एग्रीवेशन होगा और न कंसोलेशन एग्रीवेशन होगा। जब उसका मूड ऑफ होगा कोई इससे बातचीत करेगा तो उसका गुस्सा बढ़ेगा, कंसोलेशन एग्रीवेशन। तो इस तरह की कुछ और पेकुलियर चीज़ें जो आप अपने अपने जो ड्रग के साथ मिला सकते हैं और आपको बहुत बेहतरीन मेडिसिन निकल के आ जाएगी। तो आई होप ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो। अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक शेयर और इसे सब्सक्राइब न कीजिए, क्योंकि यही मेरा मोटिवेशन है, मुझे इसी से मोटिवेशन मिलता है और इसी तरह से मैं आगे अपने आप को देख पाता हूँ कि आप मेरे साथ जुड़ रहे हैं, वो हैप्पीनेस मुझे मिलती है। तो अपने जो भी आपके जो फ्रेंड्स हैं या फिर जो भी स्नोरिंग से परेशान हैं, ये वीडियो उन तक ज़रूर जाए, उनको जो है शेयर कीजिए। तो बस आज के लिए सब बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत।